इराक के सुलेमानिया में एक रेस्टोरेंट में भूकंप का तेज झटका लगने के बाद कुछ लोग इधर उधर भागने लगे। यह भूकंप ईरान और इराक की सीमा पर आया था, जिसकी वजह से 350 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई और अधिकारियों के मुताबिक 4000 से ज्यादा लोग घायल भी हुए। ये भूकंप कितना भयानक था, इसका अंदाजा इराक के एक रेस्टोरेंट में लगे सीसीटीवी कैमरे की फुटेज को देखकर लगाया जा सकता है, जिसमें भूकंप का झटका लगते ही लोग अपनी जान बचाने के लिए बाहर की ओर भागने लगे। इसी तरह के एक वीडियो में एक स्टोर के अंदर रखा सामान जमीन पर गिरता दिखाई दिया, जिसे देख स्टोर के अंदर खड़े लोग भागने लगे, जबकि एक मकान के अंदर लगा पंखा और झूमर जोर जोर से हिलने लगे, जिसके बाद सब लोग वहां से निकलकर सड़क पर आ गए। तेज झटका महसूस होते ही इराक के इरबिल शहर में एक मॉल के अंदर भगदड़ मच गई। حوالي 30 جريحا و4 قتلى وهدم مباني من 4 طوابق وبيت। इस भूकंप से कई इलाकों में भारी तबाही मची, कई मकान गिर गए और लोग जान बचाने के लिए सड़कों पर जमा हो गए। मौसम विभाग के मुताबिक रिक्टर स्केल पर इस भूकंप की तीव्रता 7.3 थी और इसका केंद्र हेल्बजा शहर से 33 किलोमीटर दूर था, जिसका सबसे ज्यादा असर इराक में दिखाई दिया, जबकि भूकंप के तेज झटके कुवैत में भी महसूस किए गए। अधिकारियों के मुताबिक इस भूकंप से हुए नुकसान का भी अंदाजा लगाना मुश्किल है। भूकंप की वजह से घायल हुए लोगों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जबकि कई इलाकों में लोग अब भी मकानों के मलबे में दबे हुए हैं, जिन्हें सुरक्षित बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस भूकंप के बाद ट्वीट करते हुए लिखा कि ईरान और इराक में आए इस भयंकर भूकंप की वजह से मारे गए लोगों के परिवारों के लिए मेरी संवेदनाएं हैं। मैं प्रार्थना करता हूं कि घायल लोग जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाएं। सौ बात की एक बात यह कि भूकंप का ये झटका रात के वक्त आया, जब ज्यादातर लोग गहरी नींद में थे और उनको भागने का मौका भी नहीं मिल पाया। कई इलाकों में लोग अब भी मकानों के मलबे के नीचे दबे हुए हैं। इसीलिए आशंका जताई जा रही है कि मरने वालों की संख्या में और बढ़ोतरी हो सकती है। कांग्रेस के नए अध्यक्ष का चुनाव 19 नवंबर के बाद होगा। कांग्रेस अध्यक्ष पद पर राहुल गांधी की ताजपोशी के लिए चुनाव 19 नवंबर यानी इंदिरा गांधी की जयंती के बाद होगा। शिवसेना ने अपने मुखपत्र सामना में केंद्र सरकार पर तंज कसते हुए लिखा कि गुजरात चुनाव में कमजोर दिख रही बीजेपी को बचाने के लिए केंद्र ने जीएसटी